अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातो सलाम फरमाते हैं, खुदा ने अपनी रहमत के 100 हिस्से किए, एक दुनिया में नाजिल किया है। देखें ये चीज दिल को कितना चैन देती है। 100 हिस्से किए, एक दुनिया में नाजिल किया। फरमाया ये जो माँ बेटे से प्यार करती है, बाप बेटे से प्यार करता है, जानवर तक अपनी औलाद से मोहब्बत करते हैं, ये खुदा ने एक रहमत नाजिल की है। ये उसका नतीजा है। 99 रहमतें तो अल्लाह कयामत के दिन अपने बंदों पे नाजिल फरमाएगा। वहां 99 रहमतें नाजिल करेगा। 99